أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم اللہ رب العزت کا کروڑوں بار شکر ہے اللہ کی توفیق اور احسان اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کے تصدق سے الحمدللہ الکریم آج ہم اپنی کلاس کے لیکچر نمبر 16 میں حاضر ہیں اللہ پاک سے قبولیت کی درخواست کرتے ہوئے دوستو اللہ رب العزت نے جب سب سے پہلا انسان اور اس کا جوڑا تخلیق فرمایا تو اس کی انسان کی عظمت اور انسان کا مقام دکھانے کے لیے بتانے کے لیے اس کو جنت میں رکھا جس سے ہمیں پتہ چلا کہ انسان کا اصل مقام جنت ہے یہ دنیا نہیں اور اس دنیا میں اس زمین پر انسان کو بھیجا جانا اس کی خطا کی وجہ سے جلا وطنی تھی کہ اس آدم سے خطا ہوئی تو اللہ پاک نے اس سزا کے طور پہ اس کو جلا وطن کر کے زمین پر اتار دیا اور زمین پر اتارے جانے میں بھی جو حکمتیں ہمیں نظر آتی ہیں اس انسان کو آزمائش کے لیے زمین پر اتارا گیا اور اس لیے اتارا گیا کہ یہ اشرف المخلوقات جس کو اللہ پاک نے سب سے بڑھ کر حسن دیا ہے طاقت دی ہے علم و حکمت کے خزانے دیے ہیں اور ہر نعمت سے نوازا ہے بلکہ کل کائنات کی جان بنایا ہے تو اس کا تھوڑا سا امتحان بھی ہو اور وہ امتحان جنت میں نہیں وہ امتحان اس زمین پر بھیج کر ہونا تھا اور یشرف المخلوقات بیٹھے بٹھائے پکا پکایا نہ کھائے بلکہ کچھ محنت کرے کچھ محنت کر کے دکھائے اور اس کی اس محنت کے اجر کے طور پر اس کو پھر جنت میں بلایا جائے اس آزمائش کے لیے اللہ پاک نے انسان کو زمین پر اتارا اور حقیقت یہ ہے کہ انسان اس زمین کا باسی نہیں ہے آج سائنسدان نے بھی سرچ کیا انسان کی تخلیق پر سرچ کیا اور اس کائنات پر اس زمین پر سرچ کیا اس جہان پر سرچ کیا تو نتیجہ یہ نکالا کہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے ساری مخلوقات سے افضل اور اشرف ایسی مخلوق ہے کہ جو اس زمین کے لیے پیدا نہیں کی گئی اس جہان کے لیے پیدا نہیں کی گئی اس جہان تخلیق کو بھی سرچ کیا تو سمجھ آیا کہ انسان کی تخلیق اتنی افضل و اعلیٰ کی گئی ہے کہ اس کے لیے یہ جہان نہیں ہے اس کے لیے کوئی اوپر کا جہان ہے کوئی اعلیٰ و بالا جہان ہے جس کا یہ باسی ہے یہ سائنسدان نے آج سرچ کر کے بتایا اور اللہ رب العزت نے سورہ 3 کے اندر یہ ہمیں 1500 سال پہلے خبردار فرما دیا تھا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان اقدس کے ذریعے سے کہ انسان خدا کو اتنا محبوب ہے اتنی محبتوں سے اس انسان کو بنایا ہے کہ اس کو اس جہان کے لیے انسان کا اصل ٹھکانہ وہ جنت جہاں پر ہر آسائش ہوگی ہر نعمت ہوگی ہر قسم کی انعامات ہوں گے اللہ رب العزت کی بارگاہ اقدس سے ہر قسم کے پھل ہوں گے خدمت کے لیے حور و غلمان ہوں گے
और ये बादशाहों की तरह वहाँ पे रहेगा। इसका असल ठिकाना जन्नत है। और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इंसान से मोहब्बत कि इतनी अजमतों से पैदा करके तो इसके लिए असल ठिकाना जो है वो जन्नत बनाया। और इस जहत से अगर हम देखें कि हम भी जन्नत के तलबगार होते हैं और फिर पूछते हैं अल्लाह ताला से, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से और उन लोगों से जो जन्नत के रास्ते पर चलने वाले हैं कि जन्नत कैसे मिलती है, हम भी कोशिश करें हमें भी जन्नत मिले। हकीकत यह है कि अल्लाह पाक ने हमसे ज़्यादा, अगर देखें हम बग़ौर, तो अल्लाह पाक ने हमसे ज़्यादा हमारे लिए जन्नत को तलब किया है। हमारे लिए हमसे ज़्यादा महबूब है अल्लाह पाक को ये बात कि मेरा हर बंदा जो है वो जन्नत में जाए। और इसी मकसद को पूरा करने के लिए अल्लाह पाक ने हमें अपनी किताब कुरान दी, जो अपनी ज़ुबान, अपने अल्फाज, अपना कलाम। और इसी मकसद के हुसूल के लिए अल्लाह पाक ने हमें सरापा कुरान बना कर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसा अजीम रहनुमा अता फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा हादी अता फरमाया। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने हमें बता दिया कि जन्नत में जाना मुश्किल काम नहीं है, जन्नत में जाना मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान है, बस इस इम्तिहान से गुजर जाओ इम्तिहान को समझते हुए, इस दुनिया में दिल न लगाओ। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने, क्योंकि अल्लाह करीम को भी, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भी हमसे ज़्यादा हमारे लिए चाहत है जन्नत ले जाने की, तो फिर जन्नत जाने के छोटे छोटे आसान आसान काम भी हमें बता दिए। बल्कि हम यूँ कहेंगे कि हर शख्स के सुपुर्द जो काम किया जन्नत जाने के लिए, तो जितनी किसी को ताकत अता फरमाई उसके मुताबिक उसके ज़िम्मे काम डाला। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, कि हर शख्स के ज़िम्मे वही काम डाला जो कर सकता था। कोई ऐसे हैं जो बहुत बड़े बड़े काम कर गए और जन्नतों के सरदार बन गए, और कोई ऐसे हैं कि जो पूछते हैं हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में से बैठ कर हुजूर की आसान सा काम बता दे जिससे हमें जन्नत मिल जाए। मैं कोई भारी काम नहीं कर सकता, आसान सा काम बता दे, तो हुजूर अलैहिस्सलाम फिर वो आसान सा काम बताते हैं कि जब दस्तरखान बिछे खाने का, तो अपनी प्लेट में खाना डालने से पहले दूसरों की प्लेट में डाल लो, तुम जन्नत में चले जाओगे, जन्नत तुम पर वाजिब हो जाएगी। तो इस जन्नत के हुसूल के लिए ही अल्लाह पाक तरबियत फरमाई, कुरान करीम हमें देकर, कुरान की हवाले से तरबियत फरमाई, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमें अता फरमाए, और हुजूर की ड्यूटी लगाई कि क़यामत तक आने वाले हर इंसान की तरबियत फरमानी है। तो जब हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछते हैं सहाबा किराम, हुजूर जन्नत जाने के छोटे छोटे आसान काम भी तो हैं, हमें वो बताएं, और हुजूर अलैहिस्सलाम छोटे छोटे काम बताते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके पास एक दिन एक औरत आई, उसकी दो बेटियां उसके साथ थी, तो उसने खाने के लिए कुछ मांगा, भूख लगी हुई थी तीनों को। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास तीन खजूरें थीं, आपने वो तीनों उठा के उनको दे दी कि एक एक खजूर तीनों खा लेंगी। अब उस माँ ने दोनों बेटियों को एक एक खजूर पकड़ा दी और एक खुद रख ली। उन बेटियों को भूख लगी थी, खजूरें फटाफट उन्होंने खा ली, और माँ अपने हिस्से की खजूर अभी खाने लगी है तो एक बेटी आगे बढ़ी और इसने कहा, मामा ये खजूर भी मुझे दे दें। तो माँ ने उस खजूर के भी दो टुकड़े किए और दोनों बेटियों को एक एक टुकड़ा दे दिया, खुद भूखी रही। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सारा मंजर देखा। जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए तो हुज़ूर को ये मंजर बताया,
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा मैं तुम्हें बताऊं कि उस औरत पर अल्लाह पाक ने जन्नत वाजिब कर दी इस अमल के बदले कि उसने अपनी बेटियों को खिलाया और खुद भूखी रही, अल्लाह ताला ने उसको जन्नती बना दिया। अब ये काम मुश्किल तो नहीं है, इतना छोटा सा काम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दे दी, मगर इसके अंदर एक पैगाम है कि अपने हिस्से का दूसरों को खिलाना सीखें, अपना ही पेट भरना ना सीखें, और फिर अपनी औलाद से इतना प्यार करें, इतनी मोहब्बत करें कि वो अल्लाह की अमानत है आपके पास। और यानी औलाद को सही खिलाना मोहब्बतों के साथ और उनकी आला तालीम और तरबियत रखना, ये भी जन्नत जाने का रास्ता है। इसलिए कि औलाद बच्चे हमारे होते हैं मगर अमानत अल्लाह की होते हैं, अल्लाह ताला की अमानत होते हैं, वो अल्लाह की अमानत समझकर उनकी खिदमत करना और उनकी आला तालीम और तरबियत का ख्याल रखना, ये भी जन्नत जाने का एक रास्ता है। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स सिर्फ इतना वक्त जिहाद करता है, दुश्मन के मुकाबले खड़ा होता है जिहाद के लिए, जितना वक्त एक ऊँटनी का दूध धोने के बाद दूसरी ऊँटनी तक पहुँचने में लगता है, यानी एक ऊँटनी का दूध धो लिया, वहाँ से उठा और दूसरी ऊँटनी तक पहुँच गया, इतना सा वक्त जो है दरमियान में सफ़र का, इतना सा वक्त भी जो जिहाद करते हुए अल्लाह की राह में गुजारता है, तो अल्लाह ताला उस पर भी जन्नत को वाजिब फरमा देते हैं, वो भी जन्नतियों में लिख दिया जाता है। और फिर फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ही, और ये हमारे लिए बड़ा आसान अमल है अगर हम इस पर रेगुलरिटी इख्तियार करें, और जन्नत जाने के लिए बड़ा आसान अमल है, कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने अच्छे तरीके से वुजू किया और वुजू के बाद दो नफिल अदा किए, यानी जिनको वुजू के नफिल कहते हैं तहियतुल वुजू, तो उस पर भी जन्नत वाजिब हो जाती है, सुभान अल्लाह। और इसकी मिसाल हजरत सैयदना बिलाल हबशी रदी अल्लाह तआला अन्हु से हुजूर ने फरमाया कि बिलाल मैंने मेराज की शब जब जन्नत से मैं गुजर रहा था तो मैंने अपने आगे आगे तुम्हारे कदमों की आहट महसूस की, यानी तुम मेरे आगे आगे चल रहे थे, तो बताओ ज़रा तुम क्या अमल करते हो। अब हुज़ूर अलैहिस्सलाम क्या जानते नहीं थे, हुज़ूर तो जानते थे, पूछ इसलिए रहे हैं कि क़यामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए रास्ता मिल जाए हमें बताने के लिए। तो बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला ने अर्ज़ की, हुज़ूर और तो कुछ नहीं करता, जब मेरा वज़ू फासिद हो जाता है, टूट जाता है, तो मैं फौरन ताज़ा वुज़ू करता हूँ और साथ ही दो नफल अदा करता हूँ वुज़ू के। तो हुज़ूर ने फरमाया ये उसी अमल का अजर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से कि तू जन्नत में चल रहा था, सुभान अल्लाह। तो ये खुशखबरी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस से कि बावुज़ू रहना और हर वुज़ू के बाद दो नफल पढ़ लेना यकीनन ये जन्नत का रास्ता है। और बावजू रहने पर तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़ोर फरमाया कि जब भी वज़ू तुम्हारा टूटे फ़ौरन वज़ू कर लो, इसलिए कि जब बंदा बावजू रहता है, एक मोमिन बावजू रहता है, तो वो शैतान उसके हिसार में नहीं आ सकता, शैतान उस पर अमल अपना असर नहीं दिखा सकता, शैतान से वो हमेशा के लिए महफूज हो जाता है जो बावजू रहता है। इसलिए अल्लाह वाले कहते हैं कि तुम पाक उसी वक्त होते हो जब वुजू में होते हो, और जब वुजू में नहीं होते तो समझ लो तुम पाक ही नहीं होते, इसलिए कि बेवुजू होने के नतीजे में कोई ना कोई गुनाह हो सकता है, लेकिन जब एक मोमिन हर वक्त बावुजू रहेगा तो वो गुनाहों से भी बचा रहेगा, नाफरमानियों से भी बचा रहेगा, वो एक हिसार में आ जाता है। और यह महसूस भी करते हैं रूहानी तौर पर कि जब हम
बावजू होते हैं तो बड़े सुकून में होते हैं, एक हिसार में होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफाजत में होते हैं। इसलिए हुज़ूर अलैहि सलाम ने इस बात पर ज़ोर दिया कि हर वक्त बावजू रहा करो। और फिर नमाज पढ़ना भी आसान होती है, जब वुज़ू में होता है बंदा तो फ़ौरन अजान सुनते ही उसका दिल करता है फ़ौरन मैं नमाज पर खड़ा जाऊँ, नमाज पढ़ लूँ। जब वुज़ू नहीं होता फिर सुस्ती पड़ती है, अच्छा उठता हूँ वुज़ू करता हूँ तो वो सुस्ती फिर बढ़ती चली जाती है, तो नमाज भी जाने का ख़तरा हो जाता है। नमाज आसानी से नमाज टाइम पे पढ़ने के लिए भी हर वक्त बावजू रहे तो बहुत अच्छा है। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक मौका पर फरमाया कि जिसने पूरा साल अजान दी, पूरा साल अजान देने की ड्यूटी दी मस्जिद में, उस पर भी जन्नत को वाजिब कर दिया गया है। यानी अजान देने वाला मुअज्जिन जो है वो खुशकिस्मत कि उस पर भी जन्नत को वाजिब कर दिया गया है। और हुज़ूर फरमाते कि हर अजान के बदले 60 नेकियां लिखी जाती हैं और हर इकामत के बदले 30 नेकियां लिखी जाती हैं। यानी जब मुअज्जिन अजान देता है तो उसके नामे अमल में 60 नेकियां लिख दी जाती हैं, और जब इकामत कहने वाला इकामत कहता है तो उसके नामे अमल में 30 नेकियां लिख दी जाती हैं। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सूरज तुलू होने से पहले और सूरज गुरूब होने से पहले जो नमाज अदा करता है उस पर भी जन्नत वाजिब हो जाती है। अब ये काम क्या मुश्किल है हमारे लिए, हम जो घरों में बैठे हैं आराम से। बड़े बड़े काम तो अल्लाह ने बड़ों के ज़िम्मे डाल दिए, लेकिन ये छोटे छोटे काम हमारे जैसे गरीबों को, फ़कीरों को, कमज़ोरों को, ज़ईफ़ों को अता फरमा दिए। ये छोटे छोटे अमल करते जाओ और जन्नती बनते जाओ। लेकिन इसके साथ साथ अपने अखलाक व किरदार को पाक साफ रखना बहुत ज़रूरी है। तो हुज़ूर ने फरमाया कि जो सूरज तुलू होने से पहले और सूरज ग़ुरूब होने से पहले नमाज अदा करता है उस पर भी जन्नत वाजिब कर दी जाती है। और इस नमाजों से मुराद है फ़जर, नमाज फ़जर और नमाज असर। तो एक सहाबी अर्ज़ करते हुज़ूर कोई आसान सा अमल अता फरमा दें जिससे मैं जन्नत में चला जाऊँ। तो हुज़ूर ने मुस्कुरा के फरमाया बता दूँ आसान अमल, अर्ज़ की हुज़ूर फरमाए तो आका ने अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब दस्तरखान बिछे खाने का तो अपनी प्लेट में खाना डालने से पहले दूसरों की प्लेट में डालो, इर्द गिर्द वालों को पहले डाल के दो, खिलाओ और फिर खुद खाओ, तो इससे भी अल्लाह ताला राज़ी होता है और जन्नत अता फरमा देता है। तो अब देखेंगे हम किसी के घर दावत पे गए हैं, खर्च भी किसी और का हुआ है, खाना भी किसी और का है, लेकिन हमने सिर्फ इतना काम किया कि सालन पकड़ के पहले दूसरों की प्लेटों में डाल दिया और फिर अपनी प्लेट में डाला, तो अल्लाह पाक ने उसी वक्त फरिश्तों से फरमाया कि इसको जन्नतियों में लिख दो, इसके नाम जन्नत लिख दो। तो ये कितना बड़ा कर्म है। और इन सारे कामों को हम देखें तो इनमें अक्सर कामों के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए एक दूसरे से प्यार नज़र आता है, अल्लाह की रज़ा के लिए एक दूसरे के दुख बांटना नज़र आता है, एक दूसरे को सुख देना नज़र आता है, अल्लाह के बंदों को खुश करना नज़र आता है। तो जो इस बात में कामयाब हो गया तो वो जन्नती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नमाजों को बाद में देखेंगे, अपनी इबादात को बाद में देखेंगे, अल्लाह पाक ये देखेंगे कि इस मेरे बंदे ने मेरी मखलूक के साथ क्या सलूक किया। इसकी मिसाल हम अपने अंदर भी देख सकते हैं, अपने माशरे के अंदर भी देख सकते हैं कि कोई शख्स हमारी औलाद के साथ बुरा सलूक करे और हमारे साथ आके अच्छा सलूक करे, हमारे हाथ पैर चूमे और हमारी औलाद के साथ अच्छा सलूक ना करे, बुरा सलूक करे, तो क्या वो शख्स हमारा पसंदीदा होगा? कभी भी नहीं होगा। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं अल-खल्क व अय्यालुल्लाह, मखलूक जो है ये अल्लाह का कुनबा है और अल्लाह का अपना कुनबा जितना प्यारा है उतनी अपनी नमाजों से प्यार नहीं जितना अपने कुनबों से प्यार है, कुनबे से प्यार है। तो जो इस कुनबे का ख्याल रखता है अल्लाह पाक फिर उससे राज़ी हो जाता है। तो यही अल्लाह पाक ने हमें तरबियत दी है कुरान करीम में
और रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा से भी हमें यही तरबियत मिलती है। अल्लाह पाक हमें इन बातों पर अमल करते हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अता किए हुए ये छोटे छोटे तहाइफ, बड़े बड़े तहाइफ, बहुत अजीम तहाइफ हैं, बहुत आसान, छोटे से मुराद बहुत आसान, इन अजीम तहाइफ को अपनी झोलियों में समेटने की तौफीक अता फरमाएं। आज का हमारा जो लेक्चर, इसमें वर्ड्स की डेफिनेशन के सिलसिले में हमने जो लफ्ज़ पढ़ना है वो है अकला। अकला, अल अकलू, इसका मस्तर है और इसका मतलब है खाना, टू ईट, खाना, टू ईट, टू कंज्यूम। ये कुरान करीम में 93 टाइम्स आया है, यानी 93 मरतबा कुरान करीम में इस्तेमाल हुआ है लफ्ज़ अपनी मुख्तलिफ सूरतों में, मुख्तलिफ सीगाजात में। तो उन सूरतों में से एक सूरत जो बार बार आई है कुरान करीम में वो है कुलू। ये सीगा है कुलू, कुलू जो है ये फ़िले अमर का सीगा है, कुल इसका वाहिद है, कुल, कुला, कुलू, ये जमा का सीगा है और इसका मतलब है तुम सब खाओ, तुम सब मर्द, मुज़क्कर का सीगा है और जहाँ मुज़क्कर मुअन्नस इकट्ठे हों सब के लिए भी ये सीगा इस्तेमाल होता है। कुलू, तुम सब खाओ, यानी यू ईट, ये फेले अमर है। और दूसरा सीगा जो कसरत से इस्तेमाल होता है वो है याकुलूना, याकुलूना। जब ये सीगा मैं बोलती हूँ तो आप फौरन समझ जाते हैं कि शुरू में या है, आखिर में बाउनून है, तो ये किस फेल का सीगा है, फेले मुजारे का, फेले मुजारे का सीगा है। या अलामत मुजारे है वाउनून जमा के लिए, या का मतलब वो, वाउनून सब, वो सब, दरमियान में अकल खाना, तो मानी क्या हुआ, वो सब खाते हैं, वो सब खाते हैं या खाएंगे। जैसे कुरान करीम में आता है इन लजीना याकुलूनर रिबा ला यकूमूना इल्ला कमा यकूमुल लजी यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस, यानी बेशक वो लोग याकुलूना जो खाते हैं अर्रिबा सूद, वो कयामत के दिन इस तरह खड़े होंगे जैसे कोई शख्स उसको शैतान ने छू कर पागल कर दिया है, पागल शख्स की तरह उनका हाल होगा कयामत के दिन, यानी बेहोशो हवास होंगे और रो पीट रहे होंगे। या खुलू ना, वो खाते हैं या खाएंगे। और इससे सीगा दूसरा जो है ता खुलू ना, शुरू में ता है, तो ता आपको बार बार बताया गया है कि या वो के लिए ता तुम, ता सिमराद तुम, वाउनून सब, और दरमियान में अकल खाना, ताकुलू ना, तुम खाते हो या खाओगे। और एक सीगा है ताकुलू, ताकुलू, ये भी इसका मतलब भी तुम खाते हो या खाओगे, इसके आखिर से नून हजफ है किसी आमिल की वजह से। फिल मुजारे के शुरू में कुछ अवामिल ऐसे आते हैं जो जमा और तस्निया के सीगों में से नून को गिरा देते हैं। तो ये इस लफ्ज़ की डेफिनेशन है कि रूट इसका जो है उसका मतलब है खाना। अकला, उसने खाया, कुलू, तुम सब खाओ, या अकुलूना, वो सब खाते हैं या खाएंगे, ताकुलूना, तुम सब खाते हो या खाओगे, और ताकुलू, तुम सब खाते हो। ये हो गया हमारा आज का लफ्ज़। और इसके बाद हदीस शरीफ का पोर्शन है, तो आज की हदीस पाक भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा नॉलेज है। अनिल बर्रा रदियल्लाहु ताला अन्हु काना इज़फ्तहा अस्सलाता रफ़अ यदैही इला करीबिम मिन उज़ुनैही सुम्मा ला यऊद। ये रफ़अ यदैन के बारे में है जहाँ मसलक का फ़र्क आता है। एक मसलक ऐसा है मुसलमानों में जो हर नमाज में रफा यदीन करता है बार बार,
तकबीर उला के बाद भी रुकू और सजदा करते हुए। और एक मसलक ऐसा है जो नहीं करता, सिर्फ तकबीर उला में रफाजदेन होता है। तो इस हदीस शरीफ में हज़रत बर्रार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं काना इज़फ्ताह सलाता, काना यानी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इज़ा जब इफ्तहा शुरू फरमाते असलाता नमाज, नमाज का इफ्तिताह फरमाते यानी नमाज शुरू फरमाते, रफ़ा यदईही रफ़ा उठाते, यदईही अपने दोनों हाथ उठाते, इला करीबिन करीब मिन उज़ुनैही अपने दोनों कानों मुबारक के करीब हाथ उठाते एक बार सिर्फ जब नमाज शुरू फरमाते, सुम्मा फिर ला यऊदु फिर दोबारा ऐसा नहीं करते, दोबारा नहीं लौटाते यानी दोबारा रफ़ा यदैन नहीं फरमाते थे। अब इस हदीस पाक से साबित होता है कि रफ़ा यदैन ना करना हुजूर की सुन्नत है। तो इस हदीस शरीफ से जो मज़ामीन हमें मिलते हैं, तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तकबीर तहरीमा में हाथ मुबारक कानों तक बुलंद फरमाते थे। पहली बात ये मिली कि मर्दों के लिए यही सुन्नत है नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कि तकबीर तहरीमा यानी पहली तकबीर जो है, तकबीर तहरीमा में हुजूर अलैहिस्सलाम ने हाथ मुबारक कानों तक उठाते थे। और दूसरा मज़मून इसका ये कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुकम्मल नमाज में सिर्फ एक बार रफ़ा यदैन फरमाते थे, एक बार हाथ मुबारक उठाते थे, रफ़ा यदैन फरमाते थे और दोबारा नहीं फरमाते थे। तो ये हदीस शरीफ हमें इस सुन्नत में मिलती है कि हुजूर अलैहिस्सलाम बार बार रफ़ा यदैन नहीं फरमाते थे, इसलिए हमारा मसलक जो है इस पर अमल करता है। इसके बाद हमारा हदीस शरीफ को एक बार हम पढ़ लें ताकि याद हो जाए और फिर याद रखें। अनिल बर्रार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कान इज़फ्तह सलाता रफ़ा यदैही इला करीब मिन उज़ुनैही सुम्मा ला यऊदु। अल्लाह पाक हमें याद रखने की तौफीक अता फरमाए। अब हमारा अगला पोर्शन है सूरह हुजरात की आखिरी आयात जो हमारी बाकी हैं, तो उनको हमने आज पढ़ना है इंशाल्लाह। सूरह हुजरात हम पढ़ रहे हैं, इसमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनों की तरबियत खूब फरमाई कि एक मोमिन मुआशरा जो है वो कितना साफ़ सुथरा, मोहब्बतों भरा, अख़ुवत का पैकर और क़ुरबानी का पैकर होना चाहिए। इसमें अल्लाह पाक ने हमें सब कुछ सिखाया और झगड़ा फसाद ख़त्म करने पर तरबियत फरमाई, फिर उन असबाब को ही ख़त्म करने पर तरबियत फरमाई जिनकी वजह से झगड़ा हो सकता था, फसाद हो सकता था, जिनमें जासूसी करना है, गीबत करना है और एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियां करना है, किसी का मजाक उड़ाना है और बुरे अलकाब से पुकारना है, बदगुमानी करना है, इन सारी बुरे अखलाक से अल्लाह पाक ने हमें रोका और साथ साथ इनकी सज़ा भी बयान फरमाई। और सज़ा का बयान और जज़ा का बयान इसलिए होता है ताकि बंदा उससे डर कर या खुश होकर अल्लाह का हुक्म माने। कि किसी नेकी की जज़ा का अल्लाह पाक जिक्र फरमाते हैं जैसे उलाई का आला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाई का हुमुल मुफ्लिहून, मुत्तकीन की सिफात के बाद फरमाया कि जिनके अंदर ये सिफात होंगी तो उनको हमेशा की कामयाबी नसीब होगी दोनों जहाँ की। और जब काफिरों मुनाफिकों का जिक्र फरमाया तो उसकी सज़ा भी साथ सुनाई फरमाया, काफिर वो हैं वलहुम अज़ाबुन अज़ीम और मुनाफिक वो हैं कि वलहुम अज़ाबुन अलीम, काफिर के लिए बड़ा अज़ाब है, मुनाफिक के लिए दर्दनाक अज़ाब है।
तो इसी तरह जब यहाँ पर तरबियत फरमाई है और हर बुराई से रुकने का हमें हुक्म दिया है, फ़र्ज़ किया हमारे ऊपर इन बुराइयों से रुकना, तो साथ ही उन बुराइयों की सज़ा भी सुनाई है कि इस पर यह सज़ा है, इस पर यह सज़ा है, ताकि हम इनको छोड़ दें। और उसके बाद अल्लाह पाक ने फिर पूरे इंसानों को ये फरमाया कि तुम में से कोई भी आला और घटिया, अफजल या अदना किसी भी और सूरत में नहीं है। कोई काला है, कोई गोरा है, कोई अरबी है, कोई अजमी है, कोई किसी भी हस्ब नसब से ताल्लुक़ रखता है, तो फजीलत का मैयार अल्लाह की बारगाह में सिर्फ़ और सिर्फ एक है, और वो तकवा है। हर गुनाह से पाक रहना है, अल्लाह के खौफ में रहते हुए हर गुनाह को, हर हराम को छोड़ना है, ये मैयार है अल्लाह की बारगाह में फजीलत का। और वाज़े फरमा दिया कि इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्तकाकुम, और इसी पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल विदा के मौके पर अपना आखिरी लेक्चर अता फरमाया था कि तुम में से किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर कोई फजीलत नहीं, इल्ला बित्तक्वा, सिवाय तकवा के। और आखिर में फरमाया कि इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्तकाकुम, कि तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त वाला वो है कि जिसका तकवा सबसे बढ़कर है, अत्तकाकुम, जो सबसे ज़्यादा परहेजगार है। और उसके बाद जिक्र आया मुसलमानों का, मोमिनों का, तो इसमें भी अल्लाह पाक ने ये फरमा दिया कि ये जो नए नए मुसलमान हुए हैं बनू असद कबीला के लोग, कि उनके कबीला में कहत पड़ गया और वो मदद के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आए, आके अपनी ज़रूरियात पूरी करवाने के लिए उन्होंने इस्लाम कबूल किया और फिर एहसान जतलाने लगे। मदीने के रास्ते में उन्होंने डेरे लगा लिए, गलाजतों से रास्ते को भर दिया और फिर एहसान जतलाने लगे कि हम मुसलमान हुए हैं इसलिए हमारी मदद करें, जो कुछ हमारी ज़रूरियात है वो पूरी करें। तो जब उनको इस तरह की बोली बोलते अल्लाह करीम ने सुना, अल्लाह पाक ने फिर अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाया कि इनसे बोलो कि ये भी सिर्फ मुसलमान हुए हैं, कलमा पढ़ के इस्लाम में दाखिल हुए, अभी ईमान इनके दिलों में दाखिल नहीं हुआ, इसलिए ये अपने इस्लाम लाने का एहसान आप पर न जतलाएं, बल्कि ये खुद एहसान माने कि अल्लाह पाक ने इनको ईमान की तरफ आने का रास्ता दिखाया है। तो ये उनकी बात हुई कि मुसलमान कौन है जो कलमा पढ़ के इस्लाम में दाखिल हो गया, और मोमिन कौन है। मोमिन वो होता है कि जो इस्लाम में दाखिल होने के बाद अपना सब कुछ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अहकाम पर कुर्बान कर देता है, उसके अपनी कोई आरजू नहीं रहती, बल्कि उसका दिल जो है ईमान का गढ़ बन जाता है। जैसे अल्लाह पाक ने पीछे फरमा दिया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह कर ये फरमा दिया कि हब्बबा इलैकुमुल ईमाना वज़य्यनहू फ़ी क़ुलूबिकुम, कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में ईमान को महबूब कर दिया है। तो मोमिन कौन है कि जिसका दिल ईमान का गढ़ बन जाए और जिसके दिल में ईमान माशूक बन जाए, महबूब बन जाए, जिसका महबूब, सबसे बड़ा महबूब ईमान हो जाए और उसके दिल को अल्लाह पाक ईमान से सजा दे, वो मोमिन है। तो अभी जो सिर्फ लालच में, यानी उनको ये बताया गया कि तुम तो सिर्फ अपनी ज़रूरियात के लिए मुसलमान हुए हो, अभी तुम्हारे दिलों में, यानी एक होता है सिर्फ अपनी ज़रूरत के लिए मुसलमान होना कि मुसलमान हो जाऊँ ताकि मुसलमान मेरी ज़रूरियात को पूरा कर दें, और एक होता है कि अपना सब कुछ इस्लाम के सुपुर्द कर देना, कुर्बान कर देना नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के अहकाम पर और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में कुर्बान कर देना, ये ईमान है। तो इसी से रिलेट आज हमने जो सबक पढ़ना है, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन आमनू बिल्लाही व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू व जाहदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। इन्नमा अल मुमिनून, बेशक कामिल ईमान वाले वही हैं। ईमान का ताल्लुक दिल के साथ है, दिल के साथ। अल्लाह करीम इसकी वजाहत कई मकामात पर फरमाते हैं कि
जैसे कुर्बानी हम करते हैं, कुर्बानी जब करते हैं तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमागुहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकु, कि तुम कुर्बानी करते हो तो अगर वो कुर्बानी इसलिए की है कि दुनिया देखे कि आपने इतना बड़ा ऊंट ज़िबा किया, इतनी बड़ी गाय ज़िबा की, इतना बड़ा बकरा ज़िबा किया, तो फिर वो ईमान का अमल नहीं है। इसलिए कि अल्लाह ताला सिर्फ तुम्हारे उन गोश्त को नहीं देखता, खून को नहीं देखता जो कुर्बान होता है, वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम, बल्कि अल्लाह तक तो तुम्हारे दिलों की कैफियत पहुँचती है। तकवा दिल में होता है, तकवा रियाकारी में नहीं होता, तकवा दिखलावे में नहीं होता, तकवा दिल में होता है। तो मोमिन वो है कि जिसके दिल का तकवा खुदा तक पहुंच गया, और वो गोश्त खून तो यही रह जाना है, वो तो हमारे खाने में हिस्से आना है गोश्त। और इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुत्तकी कौन है, इन्नल्लाहा ला यंजुरु इला सुअरिकुम व अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम। हुजूर फरमाते हैं बेशक अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता और तुम्हारे मालों को नहीं देखता कि तुम कितने हसीन हो और तुमने कितना माल खर्च किया है, लेकिन अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को देखता है और तुम्हारे आमाल को देखता है। दिल से इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि अजर कभी अमल पर नहीं मिलता, अजर हमेशा नीयत पर मिलता है। कोई मस्जिद बनाता है करोड़ों रुपए खर्च करके, अगर उसकी नीयत सही है, दिल से उसने मस्जिद बनाई है सिर्फ अल्लाह और उसके रजा के लिए, अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए, तो वो अमल अल्लाह को पसंद है। और अगर कोई सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए बनाता है, या अपने किसी कारोबार के लिए बनाता है, अपने किसी गरज के लिए बनाता है, ऐसे लोग भी हैं जो मस्जिदें सिर्फ अपनी गरज के लिए बनाते हैं और वो गरज सिर्फ दीन इस्लाम की दुश्मनी होती है, तो ऐसी मसाजिद फिर अल्लाह पाक उनकी तरफ देखता भी नहीं है। तो ये तालीम है कुरान करीम की कि दिल से जो अमल हुआ वो अल्लाह ताला को कबूल है, दिखलावा उसमें ना हो, अल्लाह पाक हमें रियाकारी से हमेशा बचा के रखें। तो कुरान क्या कहता है, बेशक मोमिन अल्लाज़ीन वो हैं, आमनू जो ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह ताला पर, व रसूल ही और रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, अल्लाह के रसूल पर, सुम्मा फिर लम यरताबू, फिर वो कभी भी शक में नहीं पड़े, बल्कि उनके दिल हमेशा मुतमईन रहे। शक में ना पड़ने से मुराद क्या कि कोई नेक अमल करते हुए भी उनका दिल कभी भी घबराया नहीं, डगमगाया नहीं, और उन्होंने सोचा नहीं कि अब नहीं फिर कर लेंगे, अब नहीं फिर कर लेंगे, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की राह में कुर्बान होने के लिए और कुर्बानियाँ करने के लिए वो हमेशा अटेंटिव रहे, तैयार रहे, कभी भी शक में नहीं पड़े। वजाहदू, यानी एक तो कामिल यकीन रखा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पर भी और उनके अहकाम पर भी, और दूसरा वजाहदू, और फिर उन्होंने जिहाद किया, ज़िंदगी भर जिहाद भी जारी रखा, भी अम वालिहिम अपने मालों के साथ भी, व अनफुसिहिम और अपनी जानों के साथ भी। यानी जिहाद करते हुए अगर माल की ज़रूरत पड़ी है तो माल भी सारा कुर्बान कर दिया, और जान की ज़रूरत पड़ी है तो जान भी पेश कर दी, कुछ भी बचा के नहीं रखा, क्योंकि उनको यकीन है कि कुछ भी मेरा नहीं, सब कुछ मेरे खुदा का है, सब कुछ मेरे मुस्तफ़ा का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़ी सबील अल्लाह, फ़ी में सबील रास्ता अल्लाह ही, अल्लाह ताला का, अल्लाह की राह में सब कुछ कुर्बान करते रहे, जिहाद करते रहे, अपने मालों से भी और अपनी जानों से भी। और सहाबा इकराम इसमें हमारे लिए सबसे बड़ी मिसाल है। उलाइका, यही सब लोग, हुमुस सादिकून, यही सच्चे हैं, सच बोलने वाले हैं। अब वो सच क्या बोलते हैं, सोचने की बात है। इनको अल्लाह पाक ने सच्चे फरमाया, यही सच सच्चे हैं।
सच क्या बोलते हैं? सच ये बोलते हैं कि अगर ज़ुबान से कहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो दिल से इस पर कुर्बान भी हो गए और सब कुछ इस गवाही की सदाकत पर कुर्बान कर दिया कि हम दिल से मानते हैं कि हमारा अल्लाह एक है और जो वो कहेगा हम वही करेंगे। हमारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारी जान से ज़्यादा अजीज़ हैं, जो वो फरमाएंगे वही हम करेंगे। तो इसको सच बोलना कहते हैं। लेकिन हमारा दुनियादारों का शेवा क्या होता है कि नमाज में खड़े होकर इकरार कर लिया, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरे सिवा किसी को सजदा नहीं कर सकते, तेरे सिवा किसी को खुदा नहीं मान सकते, लेकिन नमाज से निकले तो फिर तू कौन और मैं कौन। नमाज में खड़े होकर इकरार करते हैं कि अल्लाह हमने तेरी ही माननी है, हम तेरे सिवा किसी की तरफ नजर भी नहीं उठा सकते, लेकिन नमाज से निकले तो फिर अपनी मनमानियां शुरू हो गई, फिर अपनी मर्जियां शुरू हो गई, आमाल में भी, अखलाक में भी, किरदार में भी, कारोबार में भी, मामलात में भी, इबादात में भी, हर जगह अपनी मर्जियां शामिल हो गई। तो इसको ईमान नहीं कहते। ईमान उस कैफियत को कहते हैं कि जब एक बंदा अपना सब कुछ अपने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुक्म पर कुर्बान कर देता है। अल्लाह का हुक्म है झूठ नहीं बोलना, तो वो बंदा जिंदगी भर एक झूठ भी अपनी जुबान पर नहीं लाता। ऐसे बहुत से लोग देखें, अल्लाह का हुक्म है किसी की गीबत नहीं करनी, तो वो बंदा या बंदी पुख्ता इरादा कर लेती है कि मैंने कभी गीबत नहीं करनी। अल्लाह का हुक्म है कि मेरे बंदों का ख्याल रखो, तो वो बंदा कुर्बान हो जाता है, लाखों करोड़ों खर्च देता है बंदों का ख्याल रखते हुए। और इसकी मिसालें भी आज हम देख रहे हैं कि जब अल्लाह के बंदों को ज़रूरत है घरों में बैठे हुए आइसोलेशन में, नौकरियां छुटी हुई हैं और मजदूरियां छुटी हुई हैं, इस सूरत में कितने अल्लाह के वो पसंदीदा बंदे हैं, कितने वो खुश नसीब मोमिन हैं कि जो घरों में बैठे हुए भूखों को खाना पहुंचा रहे हैं, उनको राशन की तकसीम कर रहे हैं। तो यही आजमाइश होती है, यही इम्तिहान होता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। तो ये बड़े आसान काम हैं, छोटे छोटे काम हैं, आसान इसलिए हैं कि जो दौलत हम इस राह में खर्च कर रहे हैं दूसरों की हेल्प के लिए, भूखों को खाना खिलाने के लिए, ये अमल बहुत बड़ा है। दौलत तो कुछ भी नहीं है, ये पैसा तो कुछ भी नहीं है, लेकिन इससे जो अमल हम कर रहे हैं वो बहुत बड़ा हो जाता है। वही दौलत जिसके बारे में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि अगर पूरी दुनिया की हैसियत मेरी नज़र में एक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो मैं काफिर को एक ज़र्रा भी अता ना करता। तो इसी घटिया दौलत को अल्लाह पाक अपनी बारगाह में बहुत बड़ा एक मकाम व मरतबा अता फरमा दे और उसका अजर हमें इतना बड़ा अता फरमा दे, तो किस बेस पर कि हमने अल्लाह की मखलूक का ख्याल रखा। तो यही लोग सच्चे हैं जो ज़ुबान से अगर कहते हैं कि हम अल्लाह की मानते हैं, हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानते हैं, तो अपने किरदार और अखलाक से भी उस पर पूरा उतरते हैं, अपने आमाल से भी उस पर पूरा उतरते हैं। यही खुश नसीब लोग हैं। आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं, कुल अतुअल्लिमून अल्लाह बिदीनिकुम वल्लाहु यालमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द वल्लाहु बिकुल्ली शैइन अलीम। कुल, आप इनसे फरमाएं, अतुअल्लिमून, क्या तुम आगाह करना चाहते हो, इल्म देना चाहते हो अल्लाह अल्लाह ताला को, बिदीनिकुम, अपने दीन के बारे में, क्या तुम अल्लाह को सिखाना चाहते हो कि तुम्हारा दीन क्या है। अल्लाह ताला तो अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, वल्लाहु, और अल्लाह ताला यालमु, हालांकि अल्लाह ताला यालमु जानता है, मा, जो कुछ फिस समावाती आसमानों में है, व मा फिल अर्द, और जो कुछ ज़मीन में है। अल्लाह के इल्म से कोई चीज़ भी बाहर नहीं, कुल, कायनात अल्लाह के इल्म में है, और तुम किस दीन को सिखाने की बात करते हो, यानी एहसान जतलाते हो, इसका मतलब तुम अल्लाह को बताना चाहते हो कि हम भी एक दीन पर हैं, हम भी दीन में दाखिल हो गए। तो अल्लाह तो
हर चीज़ को खूब जानता है। वल्लाहु बिकुल्लि शैन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। अलीम जो है ये आलिम की सुपरलेटिव डिग्री है, यानी सबसे बढ़कर जानने वाला, बहुत ज़्यादा जानने वाला, कि लाखों साल बाद जो कुछ होना वो भी उसके इल्म में है, अजल से बद तक हर चीज़ उसके इल्म में है। सुभान अल्लाह, वो हमारा रब है। फिर अल्लाह पाक फरमाते यमुन्नून अलैका, ऐ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यमुन्नून, ये भी फिल मुजारे का सीगा है, या से मुराद वो वाउनून सब, मन्ना यमुन्नु, इसका मतलब होता है एहसान जतलाना, किसी पर किसी को कोई चीज़ दे के तो उसको बार बार जतलाना कि तुम्हें ये चीज़ मैंने दी है, तुम पर एहसान है। मन एहसान को कहते हैं अरबी में, मीम ज़बनून मन, इसका मतलब है एहसान। यमुन्नूना, वो एहसान जतलाते हैं, अलैका, आपके ऊपर, अला के मानी पर, का के मानी आप, अन असलमु, कि वो इस्लाम ले आए, वो अपने इस्लाम लाने का आप पर एहसान जतलाते हैं। कुल, आप उनसे फरमा दीजिए, ला तमन्नू अलैया इस्लामकुम, ला तमन्नू, तुम एहसान न जतलाओ अलैया मुझ पर, इस्लामकुम, अपने इस्लाम लाने का। अब यहाँ भी हम गौर करें कि गुफ्तगू कबीला बनू असद की नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से हो रही है, और हर गुफ्तगू का जवाब कौन दे रहा है? खुद हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी मर्जी से नहीं दे रहे, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हुजूर को बता रहे हैं कि अब आपने ये इनको कहना है, अब आपने ये इनको कहना है, क्योंकि यहाँ बारगह रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत की बात है, हुजूर की अजमत की बात है, कि अल्लाह ताला को पता है कि मेरा नबी तो इतना रहमतुल आलमीन है, रहीम है, करीम है, रऊफ़ है, कि इन्होंने तो किसी को कुछ कहना नहीं, इन्होंने बर्दाश्त करना है, इन्होंने सब्र करना है। तो बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में अगर कोई इस तरह का बोलता है तो उसका जवाब खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने देना है, ये अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह पाक फरमाते हैं, इनसे कह दें, आप फरमा दें इनसे बरमला कि मेरे ऊपर अपने इस्लाम लाने का एहसान न जतलाओ, बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम, बल्कि अल्लाह ताला यमुन्नु एहसान फरमा रहा है, या एहसान फरमाया है अल्लाह ताला ने अलैकुम, तुम पर, अन के हदाकुम, हदा फिले माजी, हिदायत दी कुम, तुम्हें तुम्हें हिदायत बख्शी अल्लाह पाक ने, लिल ईमान, ईमान की तरफ, बल्कि अल्लाह पाक का तुम पर एहसान है कि अल्लाह ने तुम्हें ईमान की तरफ हिदायत बख्शी है, यानी ईमान के रास्ते पर डाल दिया है। ईमान का रास्ता इस्लाम है, तुम्हें मुसलमान बनाकर, तुम्हें मुसलमान होने की तौफीक देकर, कलमा पढ़ाकर ईमान के रास्ते पर डाल दिया है। इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम अपने दावा में सच्चे हो, अगर वाकई तुम मुसलमान हो, तो फिर अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह पाक ने तुम्हें ईमान की तरफ हिदायत अता फरमा दी है, ईमान के रास्ते पर डाल दिया है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से सब कुछ उनके लिए फरमाया जा रहा है, और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस का अदब भी सिखाया जा रहा है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला यालमु, खूब जानता है, ग़ैब अस्समावाति वल अर्द, तुम ये ना सोचो कि हम कह देंगे तो अल्लाह ताला हमारे कहने पर यकीन कर लेंगे, हम जो कहते जाएंगे। ये सुनो गौर से कि अल्लाह ताला, बेशक अल्लाह ताला जानता है, खूब जानता है आसमानों और ज़मीन के गैबों को भी, आसमानों और ज़मीन के भेदों को भी अल्लाह पाक जानता है। वल्लाहु बशीरुम बिमा तअमलून, और अल्लाह ताला खूब देखने वाला है जो भी तुम अमल करते हो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये वाज़े फरमा दिया, क्या बंदे तेरा मामला उस खुदा से है जिसका इल्म कायनात के जर्रा जर्रा को मुहित है, आसमानों और ज़मीन की बेकराम वसअतों में कोई चीज़ भी तो ऐसी नहीं जो उससे मख्फी हो, फराज़ अर्श से लेकर ज़मीन की तह तक हर चीज़ उसके सामने इस तरह अयां है
जैसे हथेली पर सरसों रखी हो, दुनिया का कोई गोशा उससे पोशीदा नहीं। ऐसे अलीम बसीर के साथ मामला की बुनियाद मकरो नफाक पर जो रखता है वो परले दर्जे का अहमक है। यानी उस खुदा के साथ जो मकर करता है, फ्रेम करता है कि जो अर्श से लेके जमीन की तहों तक हर हर जरे से वाकिफ है, उसको कोई धोखा दे सकता है, उससे मुनाफकत कर सकता है। बेचारा इंसान कोशिश करता है, फिर अपने गढ़ों में खुद ही गिर जाता है। तो दाना और खुशबख्त वो है जिसका जाहिर और बातिन यकसा है। यानी खुश नसीब इंसान वो है और दाना यानी हिकमत से भरा हुआ इंसान वो है जिसका जाहिर और बातिन एक हो जाए। सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी दौलत है ये, जिसकी ज़ुबान भी उसके ज़िक्र में मशगूल हो और उसका दिल भी अल्लाह की याद से मामूर रहता हो, वही खुशबख्त इंसान है। जिसका बदन भी उसका फरमाबरदार और जिसकी रूह भी उसकी बंदगी पर नाजा और शादा रहती हो, वो बंदा खुश नसीब है। जिसका ज़ाहिर बातिन एक हो, जो ज़ुबान से भी अल्लाह का ज़िक्र करता हो और दिल भी अल्लाह के ज़िक्र से मामूर हो, और जिसकी रूह भी अल्लाह की बंदगी पर हो और जिसका दिल भी अल्लाह की बंदगी पर हो, जिसका बदन भी अल्लाह की बंदगी पर हो, वो शख्स खुश नसीब है। और ये पूरी सूरह मुबारक हमें इसी की तरबियत देती है, इसी पर दावत देती है। अल्लाह पाक हम सबको समझने की और कुरान करीम पर अमल करते हुए ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। हमें भी हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसी बेटी, माँ, बहन और बीवी बनने की तौफीक अता फरमाए कि जो शऊर अल्लाह पाक ने उनको अता फरमाया था अपनी ज़ात तक रसाई का, अल्लाह करीम उनके सदक़े से हमारी झोलियों में भी वो शऊर की खैरात अता फरमाए। और हमें हमेशा अपनी मोहब्बतों में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की चाहतों में ज़िंदा रखे और इसी चाहत में हमें मौत आए। हमारे लिए, माओ बहनों बेटियों के लिए सबसे बड़ा नमूना अल्लाह करीम फरमाते हैं लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि बेशक तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा बेहतरीन नमूना है। तो बहसियत औरत हमारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की साहिबजादी हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो बेहतरीन नमूना, इसलिए कि अल्लाह पाक ने हज़रत फ़ातिमा को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी कॉपी बनाया। खुदा की कसम खा के कहती हूँ कि अगर ज़िंदगी में हज़रत फ़ातिमा की ज़ियारत हो जाए तो आँखों से देख लेंगे कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सूरत और हज़रत फ़ातिमा की सूरत में फ़र्क नहीं है। एक ही सूरत पर अल्लाह पाक ने दोनों को पैदा फरमाया, और फिर सीरत भी सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपको अता फरमाई। किसी शायर ने हज़रत फ़ातिमा की मनकबत लिखी है ना, जिसमें एक शेर बड़ा प्यारा कहा कि मुस्तफ़ा को मांगना पड़ा, मुस्तफ़ा को मांगना पड़ा, फिर कहीं मिली है फ़ातिमा, फिर कहीं मिली है फ़ातिमा। तो जिसको मुस्तफ़ा ने मांगा खुदा से, फिर वो मिली तो खुदा ने किन जलवों से सजा के दिया होगा। कि ज़िंदगी भर सारी कायनात के बादशाह की बेटी होकर अपने दस्ते मुबारक से काम करती है और कभी शिकवा नहीं करती। हज़रत मौला अली के घर में है बीवी की हैसियत से, और बीवी का हक किस तरह से अदा करती है कि एक बार हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपको लेने के लिए आए, सुभान अल्लाह, कुर्बान जाए उन लम्हात पे कि जब हुजूर हज़रत फ़ातिमा को लेने आए होंगे अपने घर जाने के लिए। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ की, सरकार आप तशरीफ़ फरमाएं और मैं अपने शोहर से इजाज़त ले लूँ। अब ये क्या था, ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरबियत थी। अब एक औरत को कैसा होना चाहिए शोहर के घर में,
कि वो इतरा इतरा के तकब्बुर करके शोहर से लड़ाइयाँ ना करे, उसके सामने अकड़ कर खड़ी ना हो, बल्कि इस सूरत पर अमल करे कि हज़रत फातिमा जैसी बेटी अर्ज़ कर रही है कि हुजूर आप तशरीफ़ रखे, मैं अपने शोहर से इजाज़त ले लूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए, ये नहीं फरमाया कि अल्लाह का दीन तुझे लेने आया है तो इसके आगे और किसकी इजाज़त की ज़रूरत है। फरमाया हाँ मेरी बेटी, तेरी तरबियत मैंने ऐसी ही की है और यही मेरी चाहत है। हज़रत अली के पास जाती है, पूछती है कि अली बाबा लेने आए हैं, इजाज़त हो तो चली जाऊँ। तो हज़रत अली सर झुका देते हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह का नबी लेने आए तो अली इजाज़त दे, चले हुजूर का हुक्म है तो आप चली जाएं और दो दिन के बाद आ जाना। हज़रत फातिमा चली गई। जब दो दिन पूरे हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी तैयार थे कि फातिमा को छोड़ आऊँ उसके घर। हज़रत फातिमा भी तैयार हुई तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने यकीनन आजमाइश के लिए और हमारी जैसी ख्वातीन तक पैगाम पहुंचाने के लिए कि देखो बीवी का शोहर के साथ कैसा बर्ताव होना चाहिए और तुम्हारे लिए सबसे बड़ा नमूना मेरी बेटी है और उसका बर्ताव देखो, कि हुज़ूर ने पूछा फातिमा रास्ते में तेरी फूफो का घर है, अगर चाहो तो उनसे भी मिलती जाओ। तो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ की हुज़ूर मैं कुर्बान आपके हुक्म पर, मैंने अपने शोहर से सिर्फ आपके घर की इजाज़त ली थी। फूफो के घर की इजाज़त नहीं ली थी। तो हुज़ूर ने पकड़ के सीने से लगा लिया, फरमाया मेरी बेटी मुझे तुझसे यही तवक्को। अब आप अंदाज़ा करें कि अगर हर बेटी ऐसी हो जाए, हर बीवी ऐसी हो जाए तो फिर हमारे घर कितने मिसाली घर बन जाए, हमारा माशरा कितना मिसाली माशरा हो जाए। बस बात यह है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर कुर्बान हो जाए। और यही हुक्म मर्दों के लिए भी है, सिर्फ बीवियों के लिए नहीं। मर्द भी अगर किसी की बेटी को ब्याह के लाते हैं तो वो भी सोचेंगे ये किसी की शहजादी है, ये नौकरानी नहीं है, इसको मैं नौकरानी बना कर नहीं लाया, ये किसी के दिल का टुकड़ा है। मेरे नबी सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने जितना प्यार बेटियों से किया है तो ये भी एक बेटी है, अगर मेरी बेटी के साथ कोई बुरा सलूक करेगा तो मैं कैसे बर्दाश्त कर सकूँगा, ये भी किसी की बेटी है। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक दूसरे के साथ मोहब्बत करने पर मियाँ बीवी को इतने बड़े बड़े खुशखबरियाँ सुना दी कि शोहर अपनी बीवी को मोहब्बत से एक नज़र देखता है तो उसके नाम जन्नत लिख दी जाती है, बीवी मोहब्बत से एक प्याला शोहर को पानी पिलाती है तो सारा साल उसके नाम अमल में नेकियाँ लिखी जाती हैं। तो ये माहौल है, ये माशरा है, ये निज़ाम है जिसकी चाहत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब से फरमा रहे हैं। और इस चाहत में अल्लाह और उसके रसूल का फ़ायदा नहीं, वो तो मालिक है, इस चाहत में भी फ़ायदा हमारा ही है कि जितने हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहतों को पूरा करेंगे तो इंशाल्लाह यहाँ भी सुरखरू रहेंगे, ज़िंदगी भी शानदार गुजरेगी, माशरा भी हर फसाद से पाक रहेगा, खुशहाल रहेगा, कामयाब रहेगा और बरकतों से भरा रहेगा। याद रखें हुज़ूर अलैहिस्सलाम की एक सुन्नत अदा करने में और एक हुक्म मानने में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतनी बरकतें हैं कि जिनका हम अंदाज़ा नहीं कर सकते, इतनी बरकतें हैं। और जब नाफरमानियाँ होती हैं तो फिर बेबरकतियाँ होती हैं। अगर हम बेबरकती के लिए रो रहे हैं तो अल्लाह और उसके रसूल की ये चाहत नहीं है। अल्लाह पाक फरमाते कि जब तुम्हें कोई अच्छाई नसीब होती है, कोई अच्छी चीज़ मिलती है तो अल्लाह की तरफ से होती है, और जब तुम्हें कोई मुसीबत आती है तो सोचो कि ये तुम्हारी अपनी तरफ से होती है, तुम्हारे अपने अमल का नतीजा होती है। यानी अल्लाह की चाहत में अच्छाई देना है, खुशी देना है, रहमत देना है। कतब रब्बुका अला नफ्सिहिर रहमता, और अगर रहमत के अपोजिट कोई चीज़ तुम्हारे पास आती है और अल्लाह की चाहत नहीं होती, अल्लाह का हुक्म ज़रूर होता है कि इस बंदे ने यह गुनाह किया, इसको ये सजा दी जाए, हुक्म ज़रूर होता है, मगर अल्लाह की चाहत और रजा नहीं होती, अल्लाह के इल्म में होता है, अल्लाह के हुक्म से होता है, बल्कि वह तुम्हारे अमल का नतीजा होती है। अल्लाह पाक हमें साफ़ सुथरी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत सैयदा फातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के कदमों की खैरात अल्लाह पाक हमेशा हमारी झोलियों में डाले रखें।
उस दर के टुकड़े हमें नसीब होते रहें और हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर अमल पैरा होते रहें। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नक अंतत तवाबुर रहीम। फसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही व ज़ीनत फर्शिही सैयदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व इलल लिक़ाए इंशाअल्लाहु ताला।